अस्सलाम वालेकुम जी। ये वर्कशॉप के हवाले से ये जो एक ब्लॉक है, इसको हमने बोर किया हुआ है, अभी पॉलिश करना बाकी है इस सोनक से। और ये है इसका पिस्टन, साइज 050 का है, इसमें 05 लिखा हुआ है। तो हम इसको इसके अंदर ज़बरदस्त करेंगे और इसमें पूरा करेंगे इंशाल्लाह।